बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, ज़ारा वॉइस में खुश आमदीद। छींक के वक्त की दुआ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी शख्स को छींक आए तो उसे अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और उसके साथी जो सुने वो कहें यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुझ पर रहम करे। फिर छींक लेने वाला ये कहे यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारी हालत दुरुस्त करे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।